अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रिसर्च एंड डेवलपमेंट। जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था AHU यानी एयर हैंड यूनिट कैसे काम करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा FCU यानी फैन कॉइल यूनिट कैसे काम करते हैं, इसके साथ कौन कौन से पार्ट्स लगे होते हैं। लेकिन इस पर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और जल्दी जल्दी मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। चलिए तो जानते हैं FCU यानी फैन कॉइल यूनिट कैसे काम करते हैं और इनके साथ कौन कौन से पार्ट लगे होते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं FCU का स्टैंड फॉर क्या है। FCU यानी फैन कॉइल यूनिट। अब हम आपको दिखाते हैं फैन कॉइल यूनिट क्या चीज़ है। या आप देख रहे हैं, इसको कहते हैं फैन कॉइल यूनिट, यानी ये एक AC का काम करता है। इसको हम AC भी कह सकते हैं। इसके अंदर चिल्ड वाटर पानी यानी ठंडा पानी इसकी कॉइल में गुजरेगा, इसका फ्लोर इसको ठंडी हवा करके हमारे रूम या ऑफिस में भेजेगा। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके साथ कौन कौन से पार्ट्स लगे होते हैं। इनमें मौजूद ये जो आपको नीचे वाली लाइन नजर आ रही है, ये इसकी इन की लाइन है। इसके अंदर एक गेट वाल लगा होता है और एक स्टेनर लगा होता है जो कि पानी में मौजूद कोई भी कचरा वगैरह को रोक देता है। इसके अलावा जो हमारी ऊपर वाली लाइन आपको नजर आ रही है, इसके अंदर एक गेट वाल, एक ग्लोब वाल और एक मोटराइज वाल लगा होता है। इसके अलावा इसके अंदर मौजूद फ्लोर होता है। इसके अंदर दो मोटरें लगी हुई हैं। कैपेसिटी के हिसाब से किसी में एक मोटर भी लगी होती है। इसके अलावा इसके अंदर मौजूद कॉइल होते हैं जिनमें ठंडा पानी गुजरता है, ब्लोअर चलता है और ठंडी हवा किसी भी ऑफिस या रूम में हमें प्रोवाइड करता है। ये हमारी थर्मोस्टेट है, यानी इसको हम रिमोट भी कह सकते हैं। इसके अंदर ये कुछ फंक्शन है, ये अभी ऑपरेशन हो गया है। इसमें ये जो M का निशान है ये मूड है, यानी ये मूड हमें कूलिंग का साइन देता है कि ये कूलिंग मूड पे हो गया है। इससे हम टेम्परेचर सेट कर सकते हैं जितना भी हमने अपने रूम का रखना है। इसके अलावा ये दूसरा ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, ये हमारी फ़ैन की स्पीड है। इसमें 3 स्पीडें होती हैं, लो, मीडियम और हाई। ये अब लो पे है। इसके अलावा अब अगर हम इसको ऑटो पे रखते हैं तो ऑटोमेटिकली टेम्परेचर के हिसाब से इसका फ़ैन की स्पीड कम या ज़्यादा होती रहेगी। और ये मूड दूसरा, ये मूड हीटिंग का साइन देता है कि अगर हम इसको हीटिंग पे करेंगे तो ये हीटिंग पे चलेगा। तीसरा जो ऑप्शन है इसका मूड, ये फ़ैन का है। जब इसको हम फ़ैन पे कर देंगे तो ये सिर्फ फ़ैन ही चलेगा इसका। ये मूड है, ये फ़ैन है, ये कम ज़्यादा हमें टेम्परेचर करने के लिए है और ये हमारा ऑन ऑफ का बटन है। जी तो गाइस, आज की वीडियो में मैंने आपको बताया फैन कॉइल यूनिट कैसे काम करता है, इसके अंदर मौजूद कौन कौन से पार्ट होते हैं। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम।